जी तो दोस्तों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज मैं बात करूँगा खुश्क खांसी पर। खुश्क खांसी में इस्तेमाल होने वाली अद्वियात ज़्यादातर सिरप फॉर्मेट हैं। उसमें सबसे पहले तो ये हेड्रालिन डीएम है, फिर कोसोम है, फिर इसी तरह टेक्सिलेक्स है, फिर इस तरह चेस्टी डीएम है, फिर इसी तरह कम्बिनाल डी है, फिर इसी तरह कोरेक्स डी है, इसी तरह फिर हिस्टामोल डी है। यानी कि अगर हम इसके फार्मूले की बात करें तो इसमें डिफेनहेड्रामिन HCl हाइड्रोक्लोराइड, उसके बाद डेक्ट्रोमेट्रोफिन HBl, इसका फार्मूला ये है। मतलब है कोसोम या ड्राई कफ सिरप या एंटी टूसिव कफ, ये तीन चीज़ें हैं। जिस भी सिरप लिखे हो तो आप समझ जाएं कि ये खुश्क खांसी के लिए है। एक तो सिंपली लिखा हुआ है ना, ये खांसी का सिरप, ठीक है। नीचे लिखा हुआ है इसके कोसोम का जो सिरप है, इसके नीचे उन्होंने लिखा हुआ है खुश्क खांसी, ठीक है। अक्सर जगह पर उन्होंने लिखा होता है कि ड्राई कफ, ठीक है जी। अक्सर सिरपों पे लिखा हुआ है ड्राई कफ, खुश्क खांसी, ड्राई कफ। इसी तरह इधर लिखा होगा कि सिरप है एंटी टूसिव ड्रग्स या एंटी टूसिव मेडिसन, एंटी टूसिव सिरप। एंटी टूसिव से मुराद ये है कि खुश्क खांसी की अद्वियात। तो आम मार्केट में हेड्रालिन डीएम, कोसोम, फिर एक दौर में बेनाड्रिल था, वो भी शार्ट है। काफ़ी जो प्रोडक्ट हैं वो शार्ट है इस हवाले से। तो इसमें जो सिरप दिए जाते हैं मेन हैं वो हेड्रालिन डीएम, कोरेक्स डी, हिस्टामोल डी, अल्लाह आपका भला करे, फिर टेक्सिलेक्स, फिर इसी तरह है एक और भी है रेल्टिस डीएम, फिर है अल्लाह आपका भला करे यो एक्टिफाइड डीएम। इसी तरह फिर ब्रोक्साल डीएम है। यानी कि डीएम उसका एक आम पहचान है। अगर हम खुश्क खांसी के लिए कोई सिरप देखेंगे, लेने जाएंगे, तो उसमें लाजमी डीएम टाइप कोई लफ्ज़ होगा। डीएम नहीं होगा तो आप सिरप लेके उसके ऊपर देख सकते हैं कि लिखा हुआ होगा ड्राई कफ, एंटी टूसिव, ठीक है जी, या खुश्क खांसी। ये तीनों में से कोई ना कोई लफ्ज़ लाजमी लिखा होगा, ठीक है जी। अब तक के लिए इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। शुक्रिया।